नमस्कार साथियों, एकाउंटा में आपका स्वागत है। साथियों, आज हम लोग जानेंगे GSTR2A के विषय में। ये कैसे ऑटोमेटिक डाउनलोड होगा, GSTR2A कैसे पोर्टल से ऑटोमेटिकली डाउनलोड होगा और ऑटोमेटिकली मैचिंग होगा। तो ये हम लोग देखेंगे। यहाँ पे एंट्री मोड में आएंगे। यहाँ पे हम लोग ने GSTR2A का B2B और ये अपने किया। तो जस्ट हम लोग यहाँ पे डाउनलोड के बटन्स को दबाएंगे तो ये आपके GST नंबर पे एक OTP ऑटोमेटिकली सेंड करेगा। तो ये यहाँ पे हम लोग ने ओके बटन दबाया। एक OTP ऑटोमेटिकली जो है इसके अंदर में जाएगा। सबसे पहले हमको यहाँ, तो साथियों हम लोग ने यहाँ पे OTP को डाल दिया। OTP को डालते ही ये ऑटोमेटिकली जो है वहाँ अपने सर्वर से उसको फेच करना शुरू कर देगा, जिसको कि हम लोग, तो साथियों जैसे ही हम लोग डाउनलोड के बटन को दबाएंगे और OTP इसके अंदर में पुटअप करेंगे तो ये देखेंगे एक आउटपुट फोल्डर में ऑटोमेटिकली आपके GST पोर्टल से GSTR2A की सब मंथ की इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली वो सॉफ्टवेयर के अंदर में डाउनलोड करेगा। आइए हम लोग देखते हैं कैसे होगा। हम लोग ने डाउनलोड ऑल के बटन को दबाया। यहाँ पे हम लोग ने इसके अंदर में ऑटोमेटिकली एक ये OTPs को पूछेंगे। यहाँ पे हमको एक OTP दबाना है। तो साथियों यहाँ पे हम लोग ने OTP को डाला। OTP को डालने के साथ ही ये देखेंगे ऑटोमेटिकली जो है ये एक डाउनलोडिंग ऑटोमेटिक स्टार्ट कर देगा। ये देखिए, ये हर महीने की चौथे, पाँचवें, छठे, सातवें, आठवें हर महीने की ये जेसन्स फाइल को ऑटोमेटिकली आपके सर्वर से पुटअप करके और उसको डेटास के अंदर में कन्वर्जन शुरू कर देंगे। और ये पूरा का जब कन्वर्जन्स हो जाएगा तो ये इस टाइप से पूरे डेटास को जो है ये यहाँ पे फुलफ़िल करके आपको दिखा देंगे। यहाँ जस्ट आपने इसको कंट्रोल W किया, ये ऑटोमेटिकली डाउनलोड आपका कंप्लीट हो चुका है। तो साथियों हम लोग ने देखा कि जब हमारा डाउनलोड कंप्लीट हो जाएगा तो यहाँ पे हम लोग एक GSTR2 मैचिंग्स के अंदर में आएंगे। जब यहाँ पे हम लोग मैचिंग में आएंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली हम जैसे ही व्यू के बटन को दबाएंगे तो ये पूरे डेटास को फ्लैश करेगा। और ये पूरे डेटा को फ्लैश करने के बाद ये मैच के बटन को दबाएंगे तो कंप्यूटर ऑटोमेटिकली जो भी उसको मिल रहे हैं, जिसका डेट और अमाउंट अपने को सेम मिल रहा है, GST नंबर सेम मिल रहा है, वो परचेज विथ जर्नल्स सबके साथ में वो ऑटोमेटिक मैच कर देगा। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे हमारे ऑल्स बिल्स क्या हैं, हमारे मैच बिल ऑटोमेटिक कितने हो गए, हमारे मिसमैचिंग बिल्स कितने आ रहे हैं। तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे इस हिसाब से दे देगा। और अगर हम लोग चाहिए तो इसको हम लोग एक्सेल सीट पे इसकी डिटेल भी ले सकते हैं, जिसका मैच नहीं किया है उसको देखने के लिए यहाँ से हम लोग कर सकते हैं। और साथियों जैसे ही हम लोग इसको एग्ज़िट करेंगे ये पूछता है कि इस मैचिंग को मैं लेज़र में अपडेट कर दूं या कोरिलेट कर दूं। अपने ने इसको यस किया, यस करते ही ये ऑटोमेटिकली लेजर से उसको मैच कर देगा। आइए देखते हैं लेजर से मैच करके लेजर में क्या बेनिफिट्स अपने को प्रोवाइड करते हैं। तो साथियों जैसे ही हम लोग लेजर्स के अंदर में मैचिंग में जाकर के किसी का भी लेजर देखते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे हर बिल के आगे इसने एक स्टार लगा दिया है। स्टार का मतलब क्या है कि मेरे को इसका इनपुट मिल चुका है, मेरे को इस बिल का इनपुट मिल चुका है। यहाँ ये देखिए इस बिल के अंदर में स्टार नहीं लगा है, यानी ये दिस अमाउंट का बिल अभी भी मेरे पास में सप्लायर के द्वारा बाय मिस्टेक या किसी भी कारण से या मेरे जो भी है वो अभी पोर्टल पे मेरे को रिफ्लेक्ट नहीं हुआ या मेरे को उसका GSTR2 का इनपुट नहीं मिला है, जिसको कि हम लोग किसी भी समय में लेजर में भी जब हम लोग इसका प्रिंट आउट देखते हैं, देखिए लेजर में भी जब हम लोग प्रिंट आउट देखते हैं तो ये इसके आगे स्टार नहीं दिखाता है। स्टार नहीं होने का मतलब ये है कि इसका GSTR2 का इनपुट मेरे को अभी नहीं मिला है। तो हम लोग को ईजिली ये चीज़ों की पकड़ आ जाती है कि किसका हमको इनपुट मिला है और किसका हमको इनपुट अभी सप्लायर से लेना बाकी है। और साथियों यहाँ पे ये भी एक चैप्टर आता है इसका, जिस समय हम लोग फाइनल पेमेंट वाउचर निकालने जाते हैं, जिस समय हम लोग इसका फाइनल पेमेंट वाउचर बनाने के लिए जाते हैं तो यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली हमको वार्न कर देता है या बता देता है कि आपका ये इस बिल का आपको पेमेंट भले निकालना है। ये देखिए ये रेड सिग्नल का मतलब क्या है कि इसका अभी हमको इनपुट नहीं मिला है, इसका GSTR2A का इनपुट नहीं है। हम चाहें तो पेमेंट निकाल सकते हैं, हम इसको सेलेक्ट करके पेमेंट निकाल सकते हैं। जस्ट एज ए सिग्नल ये बता रहे हैं, जिसके वाइट है यानी ये क्लियर है, आपको इनके इनपुट मिल चुके हैं। जो आपके रेड सिग्नल्स में है, पिंक सिग्नल, इसका आपको अभी
इनपुट नहीं मिला है, आप अगर चाहते हैं तो आप अपना पेमेंट निकाल सकते हैं, या जैसे भी हो आप उसके अकॉर्डिंगली समझ सकते हैं। इसका चौथा इफ़ेक्ट ऑटोमेटिकली जो बेनिफिट्स अपने को मिलता है वो मिलता है यहाँ पे। जिस समय हम लोग परचेज रजिस्टर्स के अंदर में जाएंगे और यहाँ पे हम लोग ने मान लीजिए किसी भी ऑल देखे या एक पर्टिकुलर पार्टी का हम लोग ने देखा, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली उसको अंडरलाइन कर देगा, यानी उसको ब्लू में कन्वर्ट कर देगा। जिसका जिसका हमको इनपुट मिल चुका है उसको ऑटोमेटिकली वो एक अंडरलाइन हाईलाइटेड कर देंगे, और जिसका नहीं मिला है उसको ऑटोमेटिकली यहाँ पे उसको वाइट बैकग्राउंड्स रहेगा। तो साथियों ये एक ओवरऑल GSTR2A का सिनेरियो आएगा, जिसके के अंदर में हम लोग ईजिली किसी भी पार्टी का या कोई भी तरीके से ऑटोमेटिक डाउनलोड करेंगे और ऑटोमेटिक मैच कर पाएंगे, और हम लोग किसी भी पार्टी का ईजिली हम लोग प्रिंट आउट भी दे सकते हैं कि भाई आपके ये बिल अभी भी हमारे पास में बाकी हैं, और ये हम लोग इस हिसाब से इसके अंदर में यहाँ पे कर सकते हैं। हाँ, आने वाले समय में साथियों यहाँ पे GSTR2A का ऑटोमेटिकली ये मेल और सेंड मेल का जिसका भी अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिकली उनको उनके बिल मैच मेल चले जाएंगे कि आपने इन का ऑटोमेटिकली मेरे को क्या नाम है इनपुट अभी तक नहीं आया है, कृपया इसका इनपुट डालें, या हमको व्हाट्सअप करना होगा तो हम यहाँ से उसको ईजिली व्हाट्सअप भी कर देंगे कि ये सप्लायर जिनका भी हमको डिटेल अगर इनमें मैचिंग हो रही है अभी तक हमारे पास में नहीं आया पोर्टल में, तो यहीं से ऑटोमेटिकली उनको मेल चला जाएगा। इस प्रकार से ये कम्प्लीटली GSTR2A का ऑटोमेटिक डाउनलोड एंड मैचिंग सेगमेंट है। धन्यवाद साथियों।